So students, here we will discuss about the difference between the hemoglobin and myoglobin. So hemoglobin and myoglobin both are protein, metalloprotein present in the and iron containing protein present in the human and vertebrates. Okay, but their location is different. As far as hemoglobin is concerned, it is present in the RBCs of human blood, while the myoglobin is present in the muscle cells, myocytes. Okay, but the myoglobin is present in both cardiac and skeletal muscles, and there is no evidence of occurrence of myoglobin in smooth muscles. Okay, so with a hemoglobin, it is made up of four polypeptide chains with four iron, as it contains four heme group. So if with each polypeptide chain we have a heme group, and with each heme group we have a central metal atom iron. Okay, but as for myoglobin is concerned, it is made up of one polypeptide chain with one heme group and contain one iron in the center. Okay, so with a hemoglobin में four polypeptide chains हैं, two alpha and two beta, while the myoglobin contain only one polypeptide chain. So four polypeptide chain of hemoglobin contain 570 peptide bonds with 574 amino acid, while the myoglobin contain only one polypeptide chain with 154 amino acids and 153 bonds. Okay, so hemoglobin is a quaternary structure and a globular protein, while myoglobin has a tertiary structure. Then hemoglobin can bind with the four oxygen molecule, as it is made up of four polypeptide chains, and with four polypeptide chains we have four heme groups. So four iron are present, and each can bind with one oxygen molecule. So four oxygen molecule can be binded with the hemoglobin, while the myoglobin can only bind with one oxygen molecule. As hemoglobin can bind with four oxygen molecules, so we can say that hemoglobin is a tetrameric molecule or respiratory pigment, while myoglobin can bind with one oxygen molecule, so it can bind and so it can be called as monomeric molecule. Okay, then molecular weight 64.5 kilodalton. As more number of amino acids are present, four polypeptide chains are present with four heme groups, so definitely it has a more molecular weight than the myoglobin, which can contain only one polypeptide chain with one heme group. And then beta, the very important thing is that हमने पहले भी पढ़ा था कि जब आप ट्रांसपोर्ट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड पढ़ रहे थे एम्बर्गर्स फिनोमेना में, कि जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड आरबीसीज के अंदर इंटर होती है, तो हमें पता है कि हमारे पास पार्शियल क्रिएशन ऑफ ऑक्सीजन उस टाइम पे डिक्रीज हो जाता है, या ब्लड की पीएच जो है वो डिक्रीज हो जाती है. ठीक है, सो एट दैट टाइम हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को रिलीज कर देता है. तो इसी तरह जब हमारे ब्लड के अंदर पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन 60 मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी ऑफ ऑक्सीजन से कम हो जाए, ठीक है, तो फिर क्या होता है के हीमोग्लोबिन, ऑक्सी हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को रिलीज कर देता है. ठीक है, और वो ऑक्सीजन हमारे बॉडी टिश्यूज की तरफ चली जाती है. जबकि अगर आप मायोग्लोबिन पे आए, तो मायोग्लोबिन क्योंकि मसल्स में है और ये स्टोरेज का काम करता है, सो अगर आपके बॉडी मसल्स में ऑक्सीजन का प्रेशर जो है वो 60 मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी तक ली जाए, तो मायोग्लोबिन ऑक्सीजन को रिलीज नहीं करेगा. ठीक है, अनलेस एंड अनटिल कि आपका जो मसल्स में पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन है वो 20 मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी तक डिक्रीज हो जाए. और ऐसा तब होता है जब हम किसी बहुत स्ट्रेनस एक्सरसाइज में होते हैं और हमें बहुत ज्यादा फ्लुएंटली ऑक्सीजन की जरूरत होती है. ठीक है, तो बहुत कम प्रेशर के ऊपर जो हमारे मसल्स में मायोग्लोबिन में ऑक्सीजन स्टोर्ड होती है वो रिलीज हो जाती है. सो दिस इज अबाउट द शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 ऑफ योर एक्सरसाइज. आप इसी तरह लाइन लगा के बीच में हेडिंग दे दीजिएगा. फर्स्ट में आप डेफिनेशन लिख लीजिएगा, सेकेंड में लोकेशन, थर्ड में स्ट्रक्चर आ जाएगा, फोर्थ ऑर्गेनाइजेशन, बाइंडिंग विद ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, एफिनिटी विद ऑक्सीजन मॉलिक्यूल. अच्छा, अब एफिनिटी से याद आया कि देखिए हीमोग्लोबिन जो है वो क्योंकि इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग एफिनिटी नहीं रखता ऑक्सीजन के लिए. क्यों नहीं रखता? क्योंकि हमारे पास बहुत कम प्रेशर डिक्रीज होता है, जैसे वो 60 मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी तक भी जाता है तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को रिलीज कर देता है. लेकिन ऐसे 60 मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी के ऊपर
मायोग्लोबिन ऑक्सीजन को रिलीज नहीं करता, सो इट मीन्स कि इट हैज स्ट्रॉन्ग एफिनिटी टुवर्ड्स ऑक्सीजन. ठीक है, सो मायोग्लोबिन हैज मोर एफिनिटी व्हाइल हीमोग्लोबिन हैज लेस एफिनिटी फॉर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल. ठीक है ना. सो बेटा ये आपने डिफरेंस में लिखना है. उसके बाद अब आपके पास ये स्ट्रक्चर है हीमोग्लोबिन का. आप देख सकते हैं 4 पॉलीपेप्टाइड चेन्स हैं और हर एक पॉलीपेप्टाइड चेन के साथ अपना हीम और अपना आयरन प्रेजेंट है. सो 4 ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स कैन बाइंड विद द हीमोग्लोबिन. ओके, देन हमारे पास मायोग्लोबिन का स्ट्रक्चर है. सिंगल पॉलीपेप्टाइड चेन है और एक ही हीम ग्रुप है और उसके साथ एक आयरन एलिमेंट एटम प्रेजेंट है सेंटर में. सो एक हीम ग्रुप एक आयरन के होते हुए ये सिर्फ एक ही ऑक्सीजन के साथ बाइंड करता है. ठीक है, then next we have a difference among all the respiratory pigments. So first is the hemoglobin, myoglobin, chlorocryonine, hemocyanin and heme erythrin. ठीक है, so all these beta सबसे पहले इनकी occurrence होगी. hemoglobin and myoglobin they are present in the vertebrates, chlorocryonine annelids and polychaetes में है. arthropods and mollusks में हीमोसाइनिन होता है जबकि मेरीन इनवर्टिब्रेट्स कंटेन द हीम एरिथ्रिन एज रेस्पिरेटरी पिगमेंट. देन द लोकेशन, सो हीमोग्लोबिन इज प्रेजेंट इन आरबीसीज, मायोग्लोबिन इन मायोसाइट्स, क्लोरोक्रियोनिन इन प्लाज्मा, हीम एरिथ्रिन इन प्लाज्मा एज वेल, व्हाइल हीमोसाइनिन इज प्रेजेंट इन द हीमोलिम्फ ऑफ आर्थ्रोपोड्स एंड मोलस्क. देन सेंट्रल एटम, 4 आयरन आर प्रेजेंट इन द हीमोग्लोबिन ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ 4 पॉलीपेप्टाइड चेन्स, व्हाइल रेस्ट मायोग्लोबिन, क्लोरोक्रियोनिन एंड हीमोसाइनिन दे कंटेन आयरन विद 1 पॉलीपेप्टाइड चेन. सो मायोग्लोबिन कंटेन 1 आयरन, क्लोरोक्रियोनिन कंटेन 2 आयरन, बट इट कैन बाइंड ओनली विद 1 ऑक्सीजन एज इट कंटेन ओनली 1 हीम ग्रुप. ओके, हीमोसाइनिन 2 कॉपर बट कैन बाइंड विद 1 ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, हीम एरिथ्रिन कंटेन 2 आयरन एबनॉर्मल हीम सो इट कैन ऑल्सो बाइंड विद 1 ऑक्सीजन मॉलिक्यूल. सो हीमोग्लोबिन इज अ टेट्रामेरिक मॉलिक्यूल व्हाइल ऑल द अदर्स आर मोनोमेरिक मॉलिक्यूल्स. ऑक्सीजनेटेड ब्लड ड्यू टू हीमोग्लोबिन इज रेड, ड्यू टू मायोग्लोबिन इज रेड. क्लोरोक्रियोनिन प्रोवाइड ग्रीन कलर अपॉन ऑक्सीजनेशन, हीमोसाइनिन गिव्स ब्लू कलर अपॉन ऑक्सीजनेशन एंड हीम एरिथ्रिन गिव्स पिंक वायलेट टू पिंक कलर अपॉन ऑक्सीजनेशन. सो देन देयर आर मॉलिक्यूलर वेट, सो हीमोग्लोबिन इज 64.5 किलो डाल्टन, मायोग्लोबिन 17, क्लोरोक्रियोनिन 3600 किलो डाल्टन, हीमोसाइनिन विद 75 किलो डाल्टन एंड फाइनली द हीम एरिथ्रिन दैट इज 13 to 14 kilo Dalton. So it was all about the respiratory pigments and it will be helpful when you are asked as a long question in your paper. ठीक है, so आप उसमें भी था इन्हीं headings के साथ आप इसको mention कर दें. structure draw करना मुश्किल होता है paper में, so avoid to draw the structures क्योंकि उसमें आपका बहुत time waste हो जाएगा. हाँ, लेकिन अगर आपकी बहुत perfect उसके ऊपर practice है तो तभी draw कीजिएगा. ठीक है, so hope you get understand about all these respiratory pigments. Have a nice day. Allah Hafiz.